अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल हाशिम महमूद पिजन्स। उम्मीद करता हूं कि आप सब दोस्त खैर खैरियत से होंगे। आज मैं आपको बताऊंगा कि कबूतरों को परपटाई से पहले हमने कौन सी खुराक देनी है। ये बैसाख की तैयारी की तीसरी वीडियो है। परपटाई से जब हमने पहले कबूतरों को खुराक देनी शुरू कर देनी है ताकि वो कबूतर जो है वो सेहत उनकी बहाल हो जाए, वो जान में आ जाए, ताकि परपटाई के बाद कबूतर कमज़ोरी में ना आए और जिसकी वजह से वो बहुत सी बीमारी से महफूज हो सकते हैं। तो परपटाई से पहले जो हमने कबूतरों की खुराक शुरू कर देनी है उसमें हमने रोटी के बोरे बनाने हैं। देसी घी की रोटी के बोरे हमने खालिश देसी घी ले लेना है और 200 ग्राम आटे में हमने 1 चम्मच देसी घी का डाल के रोटी को उसको आटे को गूंद के रोटी बना लेनी है और वो जो हमने कबूतरों को भोरे करके देने हैं। सुबह नाश्ते में जो हमने 2 चीज़ें यूज़ करनी है। पहले तो मैंने जो आपको सर्दियों के लिए मिक्स दाना बताया था कबूतरों का, वो देना है। वो ये है, ये मौजूद है, ये देख लें आप। सुबह पहले आपने ये वाला दाना देना है और इसके तकरीबन 10 मिनट बाद आपने ये रोटी के बोरे बना लेने हैं और ये अपने कबूतरों को देने हैं। ये रोटी के बोरे बनाना बहुत ही आसान है। अगर ये देख सकते हैं आप कि इसमें 2 तरह के आपको बोरे नजर आएंगे। मैं आपको दिखा देता हूँ थोड़ा क्लोजअप करके। ये पहले आप ये देख रहे हैं कि ये जो पहले आपको मैं दिखा रहा हूँ ये देसी घी में बनी हुई रोटी है। ये आटे के अंदर ही देसी घी डाल के बना लिया था। और दूसरा जो आप देख रहे हैं ये तंदूर की रोटी है। अगर कई दोस्त जो हैं वो खुद बना सकते हैं और कई नहीं बना सकते। जो नहीं बना सकते उनके लिए मैं ये जो थोड़ा सा आसान करके मैं बता रहा हूँ कि वो तंदूर से डबल पेड़े की रोटी लगवाएं, सिंगल की ना लगवाएं, डबल पेड़े की रोटी लगवाएं और 1 चम्मच जो है खालिश देसी घी ले लें और वो इसके ऊपर डाल के मिक्स करके अपने कबूतरों को दें। और एक दूसरी बात जो मैं आपको यहाँ पे बताता हूँ, आप ये देख रहे होंगे कि जो देसी घी से बनी हुई रोटी है वो मैंने हाथ से बोरे की है और जो तंदूर की रोटी है वो मैंने कैंची से काटी हुई है, क्योंकि उससे बहुत ही जल्दी हो जाते हैं। हमारे बाद दोस्तों ने कीमे वाली मशीन रखी हुई होती है, मेरे पास वो मौजूद नहीं है तो इसके लिए मैं वो इस्तेमाल नहीं कर रहा। वो सबसे बेस्ट वे है, उससे बहुत ही जल्दी जो है बोरे हो जाते हैं। तो अभी मैं आपको बताता हूँ कि इनको किस तरह से हमने ये खुराक देनी है। अभी मैं आपको ये करके बताता हूँ। ये जो देसी घी है ये मैंने रोटी के बोरों में जो है मिक्स कर दिया। आप ये देख लें, इससे इनका ये कलर जो है तब्दील हो गया। तो ये जो 200 ग्राम की रोटी है ये 20 कबूतरों के लिए है। अगर आपके पास से ज़्यादा कबूतर हैं तो आप इसमें मिकदार को डबल कर लें या इसको हाफ कर लें। वो आप अपने कबूतरों की मिकदार के हिसाब से जो है इसको सेट कर लीजिएगा। पहले आपने जो सर्दियों का गर्म दाना है वो देना है, उसके बाद जो है 10 मिनट बाद ये देना है और उसके 20 मिनट बाद कबूतरों के आगे पानी रखना है ताकि कबूतर अच्छी तरह से जो है पेट भर के पानी पी लें। तो पहले मैं इनको ये जो है ये बारीक दाना है ये डालता हूँ। मैंने अपने कबूतरों को जो है बारीक दाना डाल दिया, वो खा रहे हैं। तो इसके 10 मिनट बाद मैं इनको जो है बनी हुई रोटी के बोरे दूंगा। कबूतरों ने जो है बारीक दाना खा लिया, उसके तकरीबन 10 मिनट बाद मैंने इनको देसी घी वाले रोटी के बोरे दे दिए। तो मैं आपको इसके एक पूरी दाने की तरतीब समझा दूं। सुबह आपने पहले बना हुआ जो बारीक दाना है वो देना है। वो जिन दोस्तों ने वीडियो नहीं देखी वो जाके मेरे चैनल से वीडियो देख लीजिएगा। उसके बाद आपने 10 मिनट के बाद इनको देसी घी वाले रोटी के बने बोरे देने हैं और उसके बाद आधे घंटे के बाद इनके आगे पानी रखना है। और शाम को इनको दाने में जो है हम जो इनको मोटा मिक्स दाना देते हैं वो देना है। जो वो भी मैंने आपको बताया हुआ कि मैं कौन सा दाना इस्तेमाल करता हूँ। एक बार फिर मैं आपको दिखा देता हूँ कि मैं कौन सा दाना इस्तेमाल करता हूँ। ये देख लीजिएगा आप दोस्त, ये बारीक दाना है जो वो है और ये रोटी के बोरे हैं। ये अभी मैंने अपनी फीमेल को दिया, अभी मेल को देने हैं। और जो साथ में मोटा दाना है वो भी मैं आपको दिखाता हूँ। वो ये देख लें, ये शाम के टाइम आपने ये वाला दाना जो है कबूतरों को इस्तेमाल करवाना है। तो इस तरतीब के साथ आप अगर अपने कबूतरों की परपटाई करेंगे ये दाना देके तो इंशाल्लाह इनके पर बहुत अच्छे आएंगे, बहुत मुलायम आएंगे, नरम आएंगे पर और बहुत चौड़े पर निकालेंगे। क्योंकि कबूतर को जब हमने परपटाई करनी होती है तो उसको तेलदार अजनास की ज़रूरत होती है, वो हमने उसको प्रोवाइड करने होते हैं। तो उसके लिए हमें ये सब कुछ करना पड़ता है। इसके बगैर जो है कबूतर के पर अच्छे नहीं आते, उनमें शाइन नहीं आती, तो फिर वो मुकाबलों के लिए सही तैयार नहीं हो सकता। तो एक और बात मैं आप दोस्तों को बताता चलूँ कि मेरी बाजियाँ क्योंकि चेतर और बैसाख की हैं तो इसके लिए मुझे जो है इनकी परपटाई जो है थोड़ी सी जल्दी करनी पड़ेगी। और जिन दोस्तों के बैसाख और जेठ की बाजियाँ हैं वो अपने टाइम से 1 फरवरी को ही जो है परपटाई करेंगे।
तो आपको आखिर में मैं आपको यही कहूँगा कि अगर आपको ये वीडियो पसंद है तो प्लीज़ लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब माई चैनल फॉर मोर इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़। क्योंकि अगर आप सब्सक्राइब नहीं करेंगे तो मेरी आने वाली हर नई वीडियो आप तक नहीं पहुंच सकेगी। और एक और बात कि आप बेल आइकॉन को ज़रूर क्लिक करें ताकि मेरी हर आने वाली नई वीडियो सबसे पहले आप दोस्तों तक पहुंच सके।